Hello everyone, welcome to these videos of Rising Star Academy. Our academy is providing guidance to the students of higher mathematics for the last 17 years. In this long duration, our team has developed some techniques, some tricks, and some real life visualizations to clear the concepts of higher mathematics in a simple manner and in an interesting manner. In this continuation, our academy has decided to provide lectures of higher mathematics on YouTube. In these lectures, we will try our best to deliver the lectures in such a manner so that a beginner student can grasp the fundamentals, the methods, the techniques, the tricks of the higher mathematics in a simple way. We are quite sure that after watching these videos carefully and noting down the important facts and results, every student will be able to solve the problems which are very frequently asked in various higher mathematics exams like CSIR NET, JRF, GATE, NBHM, TIFR, IITGEM, etc. In these lectures, we will start the paper of real analysis. In the present lecture, I am going to deliver the lecture on real analysis. Real analysis is a very wide subject and it is taught almost in every university of India and abroad. In the real analysis, first of all, I am taking the chapter of the countability, which is a very important chapter and a basic chapter in the course of real analysis or mathematical analysis. Countability. In these lectures, in the chapter of countability, I will develop the theory first, and after that I will solve almost all previous year questions which are asked in NET, GATE, NBHM, TIFR and all possible collections I have done. So first, after developing the theory, I will solve all the previous year questions of CSIR, NET, GATE, GEM, NBHM. I will try my best. Okay, let us start with the definition of equivalent sets. Non-empty sets A and B are said to be equivalent if there exists a one on two function f from A to B. This is the definition. Two non-empty sets A and B are said to be equivalent if there exists a one on two function f from A to B. Symbolically, we write A is equivalent to B. This is the notation for equivalent sets. We will use this notation in our entire course. Okay. Some other terms
are also used in place of equivalent sets. One of them is similar sets, second equipotent sets, numerically equivalent sets, these are the terms. अलग अलग authors अलग अलग terms use करते हैं, कई author equivalent set बोलते हैं, कई author similar set बोलते हैं, कई authors equipotent set भी use करते हैं, कई author numerically equivalent set use करते हैं. डिफरेंट डिफरेंट कन्वेंशंस डिफरेंट डिफरेंट ऑथर्स की हो सकती है. मुझे जो आदत है वो इक्विवेलेंट सेट बोलने की है, तो मैं इस पूरे लेक्चर्स के अंदर, इन सारे लेक्चर्स के अंदर जो टर्म यूज करूंगा वो होगी इक्विवेलेंट सेट. टू क्लियर द सिचुएशन लेट मी ड्रॉ ए फिगर. सपोज दिस इज द सेट ए, दिस इज द सेट बी, देयर इज ए वन वन ऑन टू फंक्शन एफ from A to B. Let me take any element of this set A1. For this element, there must be a unique element in the set B, suppose B1. Similarly, for A2, there is a B2. For A3, there is a B3. This is the 1-1 onto function. A1 goes to B1, A2 goes to B2, A3 goes to B3, and so on so forth. So if such situation is there, there is a 1-1 onto function f from A to B, then we say the sets A and B are equivalent or similar or equipotent or numerically equivalent. Roughly speaking, in a ordinary sense, I can say two sets are equivalent if and only if they have the same number of elements, because for every element of A, there is an element in B, and for every element of B, there is an element A. So, in a manner, I can say two sets A and B are equivalent if they have the same number of elements. तो ऐसा भी हम बोल सकते हैं, वन वन ऑन टू फंक्शन दो सेट्स के बीच में होगा तो उनके अंदर जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं वो सेम होंगे. यहां पर हम सिर्फ फाइनाइट सेट्स की बात नहीं कर रहे हैं, यहां पर सेट्स आपके फाइनाइट भी हो सकते हैं, इनफाइनाइट भी हो सकते हैं. अभी आगे आगे जैसे हमारा कोर्स चलेगा तो हम देखेंगे कि बहुत सारे इनफाइनाइट सेट्स को भी हम आपस में इक्विवेलेंट शो करेंगे. तो दिस वाज़ द डेफिनेशन, सिंपल डेफिनेशन. देयर मस्ट एग्जिस्ट ए वन वन ऑन टू फंक्शन एफ फ्रॉम ए टू बी, देन वी से ए इज इक्विवेलेंट टू बी, और यू कैन से बी इज इक्विवेलेंट टू ए. ओके, now I am discussing stone goat example. आदिवासियों के बारे में कई ऑथर्स ऐसा लिखते हैं कि वो गॉट्स को काउंट करने के लिए स्टोन्स का यूज करते थे. मान लीजिए ये कोई बैग है, इसमें स्टोन्स हैं, कंकर है, पत्थर है, ये कोई एक एनक्लोजर है, इसमें गोट्स हैं, बकरियां हैं. आदिवासियों के बारे में एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन, वन वन ऑन टू फंक्शन को या वन वन कॉरेस्पॉन्डेंस को क्लियर करने के लिए मैथमेटिक्स के बहुत सारे ऑथर्स यूज करते हैं. क्या वो सिचुएशन है कि आदिवासी जब अपनी बकरियों को चराने के लिए लेके जाते थे, काउंटिंग उनको नहीं आती थी, नेचुरल नंबर्स काउंटिंग तब तक नहीं बनी थी, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 वो नहीं जानते थे, उनको नहीं पता होता था.
कि उनके इस एनक्लोजर के अंदर कितनी बकरियां हैं, 10 है, 20 है, 40 है, 50 है, उनको नहीं पता था। तो एक ट्रिक डेवलप करते थे वो कि बकरियों को चराने के लिए जब लेके गए, इसमें से एक बकरी को निकाला और इस थैले के अंदर एक पत्थर डाल दिया, कंकड़ डाल दिया, फिर इसमें से दूसरी बकरी को निकाला, थैले में दूसरा कंकड़ डाल दिया, फिर तीसरी बकरी इसमें से निकाली, थैले में तीसरा कंकड़ डाल दिया, एंड सो ऑन। क्या हुआ, जितनी बकरियां थी थैले में उतना ही कंकर है, उतना ही पत्थर है। वो बकरियों को चराने के लिए ले गए, दिन भर उन्होंने बकरियों को चराया, शाम को बकरियों को चरा के जब वो वापस लेके आए तो एक बकरी को अंदर किया और थैले में से एक पत्थर निकाल दिया, फिर दूसरी बकरी को अंदर किया, थैले में से दूसरा पत्थर निकाल दिया, तीसरी बकरी अंदर गई, थैले में से तीसरा पत्थर निकल गया, एंड सो ऑन। सारी बकरियों के अंदर जाने के बाद अगर थैले में पत्थर बच गए तो आदिवासी समझ जाते थे कि कुछ बकरियां बाहर रह गई है, और वो उन बकरियों को ढूंढने के लिए निकल पड़ते थे। तो दिस इज ए 1-1-on-2 फंक्शन, और यू कैन से 1-1 कॉरेस्पॉन्डेंस बिटवीन द सेट ऑफ द स्टोन्स एंड द सेट ऑफ द गोट्स। तो ये एक स्टोन गोट एग्जाम्पल, एक हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल है। आई विल यूज दिस एग्जाम्पल, दिस थॉट इन माई सबसिक्वेंट सेक्शंस। तो दिस वॉज द स्टोन गोट एग्जाम्पल। ओके, नाउ आई एम गोइंग टू डिस्कस द हिल्बर्ट्स पैराडॉक्स ऑफ ग्रैंड होटल। हिल्बर्ट्स पैराडॉक्स ऑफ ग्रैंड होटल, हिल्बर्ट ने एक पैराडॉक्स दिया था। पैराडॉक्स मीन्स डिलिमा, दुविधा या उलझन आप कह सकते हैं। क्या पैराडॉक्स हिल्बर्ट का था कि मान लीजिए हमारे पास एक होटल है जिसमें के इनफाइनाइटली मैनी रूम्स हैं, हालांकि रियल लाइफ सिचुएशन में ऐसा होटल होना पॉसिबल नहीं है जिसमें कि इनफाइनाइटली मैनी रूम्स हों, पर हिल्बर्ट ने अपने पैराडॉक्स में यह सपोजिशन लिया, अजम्पशन लिया कि मान लो एक ऐसा होटल है जिसमें इनफाइनाइटली मैनी रूम्स हैं। रूम नंबर 1, रूम नंबर 2, 3, 4, 5, 6 एंड सो ऑन। इस होटल के हर रूम में एक गेस्ट ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है। गेस्ट नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6 एंड सो ऑन। जितने रूम्स हैं उतने ही गेस्ट हैं। So we can say this hotel is houseful, कि ये होटल आपका हाउसफुल है। मान लीजिए एक नया गेस्ट आया, 1 new guest, और हम इस नए गेस्ट को इसी होटल में एक रूम देना चाहते हैं। कई बार क्लास में जब मैं टीच करता हूं तो कोई ना कोई स्टूडेंट बोल पड़ता है कि सर इसको लास्ट वाले रूम में भेज दीजिए। फर्स्ट ऑफ ऑल देर इज नो लास्ट, एंड सेकेंडली देर इज नो एम्प्टी रूम। ना तो कोई लास्ट है और ना ही कोई रूम खाली है। हिल्बर्ट ने इस सिचुएशन को हैंडल करने के लिए क्या टेक्निक लगाई, क्या ट्रिक लगाई कि रूम नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6 एंड सो ऑन, दीज आर द रूम नंबर्स। व्हाट हिल्बर्ट डिड, हिल्बर्ट ने बोला रूम नंबर 1 में जो ये गेस्ट नंबर 1 है इसको आप यहां से उठा के रूम नंबर 2 में डाल दीजिए, सिमिलरली जो गेस्ट नंबर 2 है उसको रूम नंबर 3 में, जो गेस्ट नंबर 3 है उसको रूम नंबर 4 में, 4 को 5 में, एंड सो ऑन। ऐसे चलते रहिए, एक रूम आपका खाली हो गया और जो ये अब नया गेस्ट आया था इस नए गेस्ट को आप इस रूम में भेज दीजिए। यह हिल्बर्ट की उलझन थी, यह हिल्बर्ट का पैराडॉक्स था कि हमने एक नए गेस्ट को एक ऐसे होटल में किस तरह से रूम दे दिया जो कि होटल पहले से ही हाउसफुल था। उस होटल में तो कोई रूम खाली था ही नहीं, जितने गेस्ट थे उतने रूम थे, बट फिर भी हमने एक नए गेस्ट को
इस होटल में एडजस्ट किया. दिस वॉज द पैराडॉक्स ऑफ द हिल्बर्ट. हिल्बर्ट की उलझन कि ये जो हो रहा है ये ठीक हो रहा है या गलत हो रहा है. हिल्बर्ट इससे आगे बढ़े कैसे. मान लीजिए दो नए गेस्ट हैं. देर आर टू न्यू गेस्ट. व्हाट हिल्बर्ट डिड, फर्स्ट टू रूम्स आप एम्प्टी कर लो और जो गेस्ट नंबर वन था ये इसको रूम नंबर थ्री में भेज दो. गेस्ट नंबर टू को रूम नंबर फोर में भेज दो. थ्री वाला फाइव में चला गया और एंड सॉन ऐसे हम आगे चलते रहे. क्या हुआ इस सिचुएशन में. फर्स्ट टू रूम्स आर एम्प्टी नाउ एंड यू जस्ट एडजस्ट योर टू न्यू गेस्ट्स इन दीज टू रूम्स, वन इन दिस एंड वन इन दिस. दिस वॉज द पैराडॉक्स. ए होटल विच वॉज ऑलरेडी हाउसफुल एंड वी हैव एडजस्टेड वन गेस्ट और टू न्यू गेस्ट इन दैट होटल. अच्छा कोई बच्चा पूछ सकता है लास्ट में क्या होगा. लास्ट है ही नहीं. आप किसी पर्टिकुलर गेस्ट को बताओगे तो वो किसी पर्टिकुलर रूम में चला गया. बट देर इज नो लास्ट. देर इज नो लास्ट. अच्छा हिल्बर्ट यहीं नहीं रुके. हिल्बर्ट ने इस बात को और भी आगे बढ़ाया और हिल्बर्ट ने ये बोला कि हमारे पास दो नए गेस्ट की बजाय अगर इनफाइनाइटली मैनी नए गेस्ट आ जाए तो हम क्या करेंगे. इनफाइनाइटली मैनी न्यू गेस्ट. हाँ जी. इनफाइनाइटली मैनी न्यू गेस्ट है. व्हाट हिल्बर्ट डिड. हिल्बर्ट ने फर्स्ट नंबर जो गेस्ट था उसको रूम नंबर टू में डाल दिया. वन को यहां डाल दिया. टू वाले को फोर में ट्वाइस. थ्री वाले को सिक्स में. थ्री इंटू टू सिक्स. हर गेस्ट को अपने ओरिजिनल रूम नंबर से डबल वाले रूम नंबर में हिल्बर्ट ने भेज दिया. इस प्रोसीजर में क्या हुआ. क्या हुआ इस प्रोसेस में. जो ऑड वाले रूम है, रूम नंबर वन, रूम नंबर थ्री या रूम नंबर फाइव, ये सारे रूम आपके एम्प्टी है, खाली हैं अब. और अब क्या करूं. जो ये इनफाइनाइटली मैनी न्यू गेस्ट आए थे, इन इनफाइनाइटली मैनी न्यू गेस्ट्स को इन ऑड नंबर वाले रूम्स के अंदर आप ऑक्यूपाई कर दीजिए. अगेन हाउ इट हैपेंड. ये कैसे हुआ. होटल वॉज ऑलरेडी हाउसफुल और इस हाउसफुल होटल में हमने एक गेस्ट भी एडजस्ट कर दिया, दो भी कर दिए. अगर 10 आ जाते 10 भी कर देते. एन आ जाते एन भी कर सकते हैं. एंड बाय दिस प्रोसीजर वी कैन ऑल्सो ऑक्यूपाई इनफाइनाइटली मैनी न्यू गेस्ट्स इन दिस होटल विच वॉज ऑलरेडी हाउसफुल. तो दिस वॉज द पैराडॉक्स ऑफ द हिल्बर्ट. हिल्बर्ट के इस पैराडॉक्स को हम अपने रिजल्ट्स में और उनके प्रूफ्स में जगह जगह यूज करेंगे. द हिल्बर्ट पैराडॉक्स ऑफ ग्रैंड होटल. ओके. हिल्बर्ट के बाद एक मैथमेटिशियन थे जॉर्ज एफ कैंटर. जॉर्ज एफ कैंटर ही वॉज ए जर्मन मैथमेटिशियन. ही गेव दिस थ्योरी ऑफ काउंटेबिलिटी अराउंड 1907. ही इज ऑल्सो नोन एज फादर ऑफ द सेट थ्योरी. कैंटर ने जो आइडिया लिया वो हिल्बर्ट के इस पैराडॉक्स से लिया जो अभी मैंने आप लोगों के सामने डिस्कस किया था. और यहां से आइडिया लेते हुए एक काउंटेबिलिटी का बड़ा शानदार और एक बड़ा भारी भरकम कंसेप्ट कैंटर ने डेवलप किया. व्हाट कैंटर प्रपोज्ड. कैंटर ने क्या प्रपोज किया. दिस इज द सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स, सेट ऑफ इंटीजर्स, सेट ऑफ रैशनल्स
This is the set of all real numbers, and this denotes the set of all complex numbers. Around 1907, Cantor proposed that set of natural numbers, set of integers, and set of rational numbers all have the same number of elements. के इन तीनों सेट में जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स है इक्वल है और आर और सी में जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स है वो इनसे ज्यादा है. और फिर कैंटर ने ये भी बोला कि आर और सी में जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स है वो इक्वल है बट यहां पर जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स है वो इनसे ज्यादा है, एन जेड और क्यू से ज्यादा है. बड़ा अपोजिशन कैंटर को इस पर झेलना पड़ा क्योंकि कैंटर से पहले जो प्रोसेस ऑफ थॉट था, जो मैनर ऑफ थॉट था वो ये था कि नेचुरल नंबर्स इनफाइनाइट है, इंटीजर्स भी इनफाइनाइट है, रैशनल नंबर्स, रियल नंबर्स या कॉम्प्लेक्स नंबर्स सभी इनफाइनाइट है. आप इनको कम ज्यादा कैसे बोल सकते हो, ये कैसे कह सकते हो कि रियल नंबर्स जो हैं वो नेचुरल नंबर्स से या इंटीजर्स से या रैशनल से ज्यादा है, जबकि इन सबके अंदर जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स है वो इक्वल इनफाइनाइट है, इनफैक्ट इक्वल इनफाइनाइट इनफैक्ट. And secondly, how can you say that the number of elements in this set are equal to the number of elements in the set of integers? Because the set of natural numbers is a proper subset of set of integers. तो कैंटर से पहले लोगों का जो सोचने का तरीका था वो ये था कि सब में जो number of elements है वो equal है. But Cantor was the first person who compared the infinities. जिसने इन्फिनिटीज को कंपेयर किया, इनके अंदर इन्फाइनेटली मैनी एलिमेंट्स हैं, बट स्टिल कैंटर प्रपोज दिस थिंग कि इनके अंदर जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स है वो इन दोनों से कम है, और एन में, जेड में और क्यू में जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स है वो इक्वल है. अच्छा, जो डेफिनेशन हमने करी थी अभी थोड़ी देर पहले इक्विवेलेंट सेट्स की, उस डेफिनेशन को अगर मैं यूज करूं तो मैं बोल सकता हूं एन, जेड एंड क्यू आर इक्विवेलेंट सेट्स, दे हैव गॉट द सेम नंबर ऑफ एलिमेंट्स. There is a 1-1-1-2 function between n and z. Similarly, z and q. Similarly, n and q. तो ये कैंटर का प्रपोजल था. कैंटर के इस प्रपोजल को लोगों ने बड़ा अपोज किया कि सबके अंदर इनफाइनाइटली मैनी एलिमेंट्स हैं, तो आप इन इनफाइनाइटली मैनी एलिमेंट्स को कम या ज्यादा या बराबर कैसे कह सकते हैं. तो कैंटर ने इसका क्या लॉजिक दिया, बड़ा एक शानदार लॉजिक कैंटर ने इसका दिया. कैंटर ने इसका लॉजिक ये दिया कि दिस इज द सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स ओके, सेट ऑफ इंटीजर्स माइनस थ्री माइनस टू, दिस इज द सेट ऑफ इंटीजर्स. व्हाट कैंटर डिड, जो फर्स्ट नेचुरल नंबर है हमारा वन, कैंटर ने इस नेचुरल नंबर को जीरो से अटैच किया. सेकंड नेचुरल नंबर है उसको वन से अटैच किया, थ्री को माइनस वन से अटैच कर दिया, फोर को टू से, फाइव को माइनस टू से, सिक्स को अटैच किया थ्री से, सेवन को अटैच किया माइनस थ्री से, एंड सो ऑन. और यूं ही चलते रहिए. इस अटैचमेंट में, इस कॉरेस्पॉन्डेंस में क्या हुआ, एवरी नेचुरल नंबर इज अटैच्ड with a unique integer, and similarly every integer is also attached with a unique natural number. Means there is a 1-1 correspondence between these two sets. Stone goat example से अगर मैं आऊं तो natural numbers के set को अगर मैं stones बोल दूं और integers के set को अगर मैं goats बोल दूं तो I can say for every stone there is a goat and for every goat there is a stone. और दो sets I can say n and z are equivalent sets. This is a 1-1-1-2 function between these two sets. n and z are equivalent sets. तो इन दोनों sets के बीच में 1-1 correspondence जब आपका setup हो चुका है तो आप इस बात को कैसे मना कर सकते हैं कि दोनों के अंदर same number of elements नहीं हैं. ये Cantor का proposal था.
बेशक नेचुरल नंबर्स का सेट जेड के सबसेट का एक प्रॉपर सबसेट है, यस इट इज ए प्रॉपर सबसेट. वी कैन इजीली सी ऑल द नेचुरल नंबर्स आर प्रेजेंट इन द सेट ऑफ इंटीजर्स, बट स्टिल हम इस वन वन कॉरेस्पॉन्डेंस को मना नहीं कर सकते. फॉर एवरी नेचुरल नंबर देर इज ए इंटीजर एंड फॉर एवरी इंटीजर देर इज ए नेचुरल नंबर. हमें इस बात को मानने पर मजबूर होना पड़ेगा कि जितने n में एलिमेंट्स हैं उतने ही z में एलिमेंट्स हैं. बेशक n जो है वो z का एक प्रॉपर सबसेट है. तो ये कैंटर का फर्स्ट प्रपोजल था. इसके बाद कैंटर ने आगे जो बड़े ब्यूटीफुल प्रूफ्स और बड़े ब्यूटीफुल लॉजिक्स जो दिए हैं, जिनको फर्स्ट बिगिनर को स्टूडेंट है जिसको बड़े अजीब से लगते हैं कि एक प्रॉपर सबसेट अपने सेट का के साथ इक्विवेलेंट कैसे हो सकता है, उसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स कैसे इक्वल हो सकते हैं. बट कैंटर एंड सम अदर मैथमेटिशियंस ऑल्सो सेड दिस थिंग दैट इनफैक्ट दिस इज द कैरेक्टर ऑफ द इनफाइनाइट सेट. एवरी इनफाइनाइट सेट इज ऑलवेज इक्विवेलेंट टू सम ऑफ इट्स प्रॉपर सबसेट. तो ये इनफाइनाइट सेट का कैरेक्टर है. फाइनाइट सेट में ऐसा कभी नहीं हो सकता. तो कैंटर के इस प्रोपोजल के बाद अब मैं इस सब्जेक्ट को एक फॉर्मल मैनर के अंदर स्टार्ट करता हूं. फॉर दिस वॉच द नेक्स्ट वीडियो.